they gon' swipe, strike. Tell 'em Mia Khalifa. नहीं यार, इस सीन को देखने के बाद मुझे तो एक ही डायलॉग याद आता है। बचपन में देखा था, लॉलीपॉप खाता था, छोटी चड्डी पहनता था, बड़ी शरारत करता था। तो यार आज हम लोग एक ऐसी छम्मक छल्लो के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका छम्मक छल्लो देखने के बाद आपका नुन्नू भी कहेगा ना भैया ना, हमसे ना हो पाएगा, हम नहीं खड़े हो पाएंगे। नहीं यार, इसका ये आउच देखने के बाद मैं गारंटी दे सकता हूँ आज के बाद अगर मेरे गांड में तुम लोग सरिया भी डाल दोगे ना तो मेरे मुंह से आउच नहीं निकलेगा। ओ बेंचोद, इतना तेजी से गांड किसका हिलता है यार? मियां खलीफा भी डर जाए कि इतना बड़ा कॉम्पिटिटर है मार्केट में। नहीं अबे क्या ढकने की कोशिश करना, नहीं यार एक बार के लिए अपना जेंडर तो कंफर्म कर ले, बहुत इजी तरीका है। देख अपना पैंट ऐसे उठा, देख उसके अंदर मिर्ची है या नहीं। अगर नहीं है ना तो मेरे भाई जा बाजार में पुशअप ब्रा मिलती है वो पहन और अपने इस गमछे को पूरा सीने तक रखो मेरे भाई। अबे कहाँ डाल रहा है तकिया को, काहे उस पे जूम कर रहा है? नहीं मतलब कोई लड़का नहीं मिला, कोई लड़की नहीं मिली, कोई पार्टनर नहीं मिला तो अकेले अकेले बिस्तर पे गांड पटक के एंजॉय कर लो। वाह बहनचोद, सही खेल रहे हो। बहन के लौड़े, अगर वो बटन खोलो ना इतने फटके मारूंगा छाती में ना, साला फटके हाथ में आ जाएगा। अरे अरे संभाल के, इतना गांड मत लचका कि साला गमछा भी उतर जाए यार। भीगा ये बदन इसका पानी में आग लगाएगा। झापड़ ये मेरा इतना बड़ा गांड पे इसके चाट लगाएगा। नहीं यार, आगे कुछ भी बोलने से पहले मेरा एक डाउट क्लियर करो यार। ये लड़का है, लड़की है, छक्का है, छक्की है, गे है, क्या है ये? क्या है ये? लेस्बियन है बेंचोद है क्या ये माल? नहीं ये आंटी कितना ज्यादा वाटर से खेलती है यार। इससे ज्यादा वाटर तो हम मुठ मारने के बाद हाथ धोने में वेस्ट कर देते होंगे। मैडम अगर हग ली हैं तो बोलिए ना, प्लस कर देंगे। गांड में बवासीर है भोसड़ी के, इतना टाइम क्यों लग रहा है उठने में? गरम तवे में बैठा और हॉट समर का एहसास दिला। आजा मेरे साथ लगा ले तू 2 टकीला शॉट। अरे भोसड़ी के आंख देख के तो तेरा ऐसा लगता है कि फिनाइल की गोली सुन के नशा करता है। इच्छाधारी नाग है ये मादरचोद। नहीं बेंचोद, पार्टी सॉन्ग चल रहा है उसमें भी नाचिंग डांस करेगा ये भड़वा। नहीं यही लोग होते हैं जो शादी ब्याह में जाके ऐसा डांस करते हैं। यार बताओ यार, ऐसा कौन डांस कर सकता है एकदम फीलिंग के साथ? यार पानी की बातें हो रही है तो पानी से एकदम नहा लेगा। नहीं कौन कर सकता है ऐसा? मियां खलीफा, सनी लियोन, शकीरा, कौन यार बता? अरे हाँ तू तो है ही एक भड़वा, तेरी बात नहीं करा मैं। नहीं ये छाती फाड़ के क्या दिखाना चाह रहा? नहीं है तेरे पास दूध की थैली मेरे भाई। नहीं यार बहुत मजाक हो गया। अब एक बार के लिए उस बंदे के बारे में सोचो जो इस वीडियो की रिकॉर्डिंग कर रहा था। उससे ज्यादा बदकिस्मत इस पूरे ब्रह्मांड में कौन होगा? नहीं बताओ तुम लोग। नहीं मतलब ये सब देखने में तुम लोगों का खड़ा कैसे होता है? मतलब हिलाते कैसे हो यार? मैंने तो एक बार वीडियो देखी, उसके बाद 24 घंटे तक सनी लियोन देखा हूँ तब जाके कुछ इक्वल हुआ है, वरना मेरा लंड तो पूरा समाधि ले चुका था टट्टो में जाके। आ गया हमारा रोतड़ू भोसड़ू। हेलो गाइस, मैं हूँ आपका। आँख कैसे दिखा रहा है बे? आँख दिखाता है मादरचोद। यार ये बंदा 1 मिनट की एक वीडियो बनाने के लिए भी 10 घंटे मेकअप करता। नहीं बहनचोद के गाल देखो यार, इतने लाल कैसे हो सकते हैं? नहीं यार इतना लाल तो बंदर की गांड भी नहीं होती। लेकिन अगर तुझे इतना ही लाल कराने का शौक है तो आजा मेरे पास। चुप। नहीं यार ये बंदा इतना रोता है, मुझे तो यकीन हो गया इसे ऑर्गेज़म भी साला रोने से ही होता होगा, बिकॉज़ साले के पास सामान तो है ही नहीं जिसमें से कुछ निकलता होगा। नासिर खान मॉडल है ये, गान मराओ, नोमान है लेजेंड, गान मराओ, आत्मा खूबसूरत, गान मराओ, मखदूम है सेक्सी, गान मराओ, भूल गए नासिर पब्लिक में पीटा ये कैसे? देख के इसको नोमान भी गिरा था कैसे? नासिर को सारे मोहल्ले के बच्चे सतावे, देखो नासिर अपना मुँह छुपावे, सारे करो पीछा साला बच्चे
घसीटो घसीटो नासिर को घसीटो और को तो आंदो मिलके घसीटो करो तो कुछ ऐसा जिससे मिले पैसा पूजा को तुम देखे हो ना बिल्कुल वैसा ओ ये डेस्पासीतो नाज़र खान जान को रख के